ये कुछ ऐसे जानवर हैं जो अगर आपके आंखों के सामने भी आ जाए फिर भी आप इन्हें देख नहीं पाओगे। नंबर 1, स्टोन फिश। ये मछली देखने में किसी पत्थर जैसी है, इसलिए इंसानों के लिए भी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि इसमें दुनिया का सबसे डेडलीस्ट वेनम पाया जाता है। और अगर आप पत्थर समझ के गलती से इस पर पैर रख देते हो तो आपको अपना पैर कटवाना पड़ेगा। अगर नहीं कटवाओगे तो कुछ ही मिनटों में मौत भी हो सकती है। और इस मछली में एक और खासियत है कि आप में जितना ज्यादा वजन होगा उतना ही ज्यादा आप में वेनम इंजेक्ट होगा। नंबर 2, पिग्मी सी हॉर्स। ये दुनिया का सबसे छोटा सी हॉर्स है जो शायद आपको अपनी आंखों से दिख भी नहीं रहा होगा। ये सी हॉर्स रंग बिरंगे सी फैन नाम के कोरल पर पाए जाते हैं और ये आपको हर कोरल के हिसाब से हर रंग में मिल जाएंगे, जैसे कि ऑरेंज कोरल पर ऑरेंज और पर्पल सी फैंस पर इनका कलर पर्पल होता है।